Hello, my students. I hope everyone is in good health today. Alright, so we are very close to finishing this chapter now, and we are basically talking about Rawls' law in the last class. So, is class mein, once again, I'm going to give a quick revision to the Rawls' law that we are doing. I've already written the revision part, and then we'll be continuing the session in the Rawls law only, right? I have just kept it different so that पहले Rawls law बच्चों को समझ में आ जाए, फिर उसके advancement में क्या दिक्कत हो रही है वो आपको समझ में आए. तो इसीलिए मैंने ये दो session में divide किया हुआ है. So Rawls law, last class में हमने Rawls law देखा था मेरे बच्चे. Rawls law में हमने ये देखा था कि Rawls law बोलता है कि vapor pressure of solution की बात करता है. सबसे पहले तो it's talking about vapor pressure of the solution. You need to understand this. See, once again, I'm repeating this again and again. Concept, the law is made for what? That has to be clear in your mind. Alright. Vapor pressure of solution ke liye ye law bana hai. Jisme, what did he say? What did it stated? It stated that in a solution, the vapor pressure of the volatile component, the vapor pressure of the volatile component is directly proportional to mole fraction of that volatile component in the solution, right? और जब वो proportionality हटा था, तो एक constant आया था, जिसको हमने बोला था, P not volatile. What was this not denoting over here? This not was denoting nothing but pure state. वो volatile component, जब अपनी pure state में है, तब जो vapor pressure वो exert कर रहा है, that was the constant that was brought about in the Rawls equation. This is very, very important. Alright. Then, we further divided the class, the section into solid-liquid solutions and liquid-liquid solutions. Very important to understand. Solid-liquid solution matlab, ek component, that is solute, is non-volatile and liquid is volatile. Right? So, humare paas yahan par non-volatile component tha ek, और दूसरा कंपोनेंट हमारे पास वॉलेटाइल था. और रॉल्स लॉ जो है वो वॉलेटाइल कंपोनेंट के लिए बात करता है भाई. नॉन वॉलेटाइल वाला जो पार्ट है वो तो वेपर प्रेशर क्रिएट ही नहीं कर रहा है. वो वेपर्स जब बना ही नहीं रहा है, इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर नॉन वॉलेटाइल कंपोनेंट टू मेक द वेपर्स. हेंस इट्स वेपर प्रेशर इज नॉट अकाउंटेड फॉर, राइट? तो वहां से हमने देखा था कि वेपर प्रेशर ऑफ ऐसी सॉल्यूशन के लिए it should be equals to P of solute plus P of solvent. But P of solute was found to be zero as it was a non-volatile component. Hence, for a solid-liquid solution, this part became very, very important and it is going to be recalled in colligative properties. So please take care of this. This is a very, very important equation that vapor pressure of a solid-liquid solution is equals to the vapor pressure of the solvent of that solution, which is nothing but equals to P naught solvent into mole fraction of solvent. और उसी के लिए हमने यहाँ पर graph भी बना लिया है. Everybody is clear with this, right? All right. कुछ समझ में ना आ रहा हो, you can always go back, see that lecture once again, find out the graph axis, how the graph was drawn, because these graphs are going to be very, very important. Then we talked about a liquid-liquid solution. Dhyan se samjhiyega is cheez ko, because aaj aapka jo lecture hai, wo ye liquid-liquid solution se aage badhne wala hai. There was some problem that was found in a liquid-liquid solution. Dekhte hain kya hai wo cheez. But pehle, quick revision. Liquid-liquid solution mein, unhone bola ki bhai, obviously P of S should be equals to P solute plus P solvent. और सिंस यहाँ पर दोनों ही कंपोनेंट्स वॉलेटाइल कंपोनेंट्स थे, तो मुझे सल्यूट का भी वेपर प्रेशर लेना पड़ेगा और सॉल्वेंट का भी वेपर प्रेशर लेना पड़ेगा. और उसी की वजह से यहाँ पर एक बहुत बढ़िया सा इक्वेशन बना था, दैट वाज दिस, दैट पी ऑफ एस फॉर अ लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन इज नथिंग बट पी नॉट सल्यूट इंटू मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट प्लस पी नॉट सॉल्वेंट इंटू मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट. Since both the components are volatile. And then, based on this equation, we drew a graph and we brought about a graph
for a liquid-liquid solution, and in that we saw that vapor pressure of the solution is going to fall between, देखो यहाँ पर P not solvent और P not solute के बीच में आने वाला है. ये straight line दिख रही है ना बच्चे आपको, ये straight line में आपको समझ में आएगा कि P of S for a liquid-liquid solution is going to fall between P not solvent and P not solute. अब सब कुछ अच्छा अच्छा चल रहा था, everything was going on very very well, but one fine day क्या हुआ, कहानी में एक ट्विस्ट आया, और वो ट्विस्ट क्या था, चलिए समझते हैं. क्या किया राउल्ट्स ने, राउल्ट्स ने एक ए सल्यूट लिया, आई एम जस्ट टेकिंग इट इन द जनरल फॉर्म, ए सल्यूट लिया, और दूसरा उसने एक बी सॉल्वेंट लिया. ध्यान से समझना इस चीज को, देयर वाज एन ए सल्यूट एंड बी सॉल्वेंट, इसके कुछ मोल्स लिए उसने ए के, तो वो एन ए मोल्स बोल देता हूं मैं, और इसके कुछ मोल्स लिए, दैट वाज एन बी मोल्स, और उनको ऑब्वियसली एक साथ मिक्स कर दिया, तो एक सॉल्यूशन बना विच कॉन्स्टिट्यूटेड ऑफ सम मोल्स ऑफ ए एंड सम मोल्स ऑफ बी. एवरीथिंग ऑब्वियसली क्लोज कंटेनर में हो रहा है, वेपर प्रेशर की बात कर रहे हैं तो क्लोज कंटेनर में ही होगा. चैप्टर लेक्चर नंबर 1 इवेपोरेशन एंड वेपर प्रेशर में हमने बता दिया है, वेपर प्रेशर इक्विलिब्रियम पे ही देखा जाता है और इक्विलिब्रियम क्लोज कंटेनर में ही आता है. तो भाई यहां पर उन्होंने बनाया एक सॉल्यूशन, कुछ मोल्स ए के लिए कुछ मोल्स बी के लिए. अब उनके पास था यहां पर पी नॉट ए का वैल्यू और दूसरा था पी नॉट बी का वैल्यू, तो उनको इतना ओवर कॉन्फिडेंस था कि भाई मेरा इक्वेशन लगाइए पी ऑफ एस, इस सॉल्यूशन का अगर आपको पी ऑफ एस ढूंढना है, वेपर प्रेशर ढूंढना है, तो यू हैव टू डू नथिंग बट पी ऑफ सॉल्यूट प्लस पी ऑफ सॉल्वेंट, एंड पी ऑफ सॉल्यूट वाज नथिंग बट पी नॉट सॉल्यूट इनटू मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट प्लस पी नॉट सॉल्वेंट इनटू मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट. इस पार्ट को हम लोग बोलेंगे वेपर प्रेशर ऑफ अ सॉल्यूशन व्हिच इज कैलकुलेटेड थ्योरेटिकली ऑन पेपर. टी एच रिप्रेजेंट्स थ्योरेटिकली. थ्योरेटिकल वैल्यू, इज दैट परफेक्टली ओके? ऑलराइट, तो उन्होंने एक सॉल्यूशन बनाया और अपनी ये सुपर्ब इक्वेशन को यूज करके उन्होंने पी ऑफ एस निकाल दिया. अब पी ऑफ एस क्या है, वेपर प्रेशर, दैट इज प्रेशर इन दिस पार्ट ऑफ द सिस्टम, राइट. तो उन्होंने अपने लॉ को प्रूव करने के लिए क्या किया, उन्होंने यहां पर एक बहुत ब्यूटीफुल सा इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जिसको हम लोग बोलते हैं मैनोमीटर, राइट. मैनोमीटर क्या होता है भाई, मैनोमीटर इज द इंस्ट्रूमेंट विच इज यूज टू कैलकुलेट प्रेशर इनसाइड अ सिस्टम, और इसके अंदर भरा होता है मर्कुरी, राइट. तो यहां पर उन्होंने एक थ्योरेटिकल वेपर प्रेशर निकाला यूजिंग दिस इक्वेशन, सुपर्ब इक्वेशन, और दूसरा उन्होंने ये मैनोमीटर का यूज करके इंटरेस्टिंगली वंस अगेन पी ऑफ एस ही निकाला, लेकिन उस पी ऑफ एस को मैंने नाम दिया ओबीएस. ओबीएस का मतलब, व्हाट डस ओबीएस मींस, ऑब्जर्व्ड एक्सपेरिमेंटल, ऑब्जर्व्ड वैल्यू या फिर एक्सपेरिमेंटल वैल्यू बोलेंगे हम इसको. तो अगर राउल्ट्स लॉ वाज परफेक्टली ओके, एकदम परफेक्टली बना था अगर राउल्ट्स लॉ, तो भाई उनके हिसाब से दिस पी एस थ्योरेटिकल जो उन्होंने निकाला है यूजिंग हिज इक्वेशन शुड हैव बीन कम आउट टू बी इक्वल्स टू पी ऑफ एस ऑब्जर्व्ड, है कि नहीं. तो राउल्ट्स ने देखा कि भाई जितने भी सॉल्यूशंस वो बना रहे हैं उन सॉल्यूशंस में ही फाउंड दैट, फॉर एग्जांपल ही मेड 100 सॉल्यूशंस, तो 100 सॉल्यूशंस के अंदर उन्होंने देखा
कि सिर्फ 90 सॉल्यूशन, सिर्फ 10 ही सॉल्यूशन ऐसे हैं जो उनका लॉ फॉलो कर रहे हैं, लेकिन 90 सॉल्यूशंस ऐसे हैं विच आर नॉट फॉलोइंग द लॉ। मतलब क्या कि 90 सॉल्यूशंस ऐसे मिले जिनके अंदर पी ऑफ एस थ्योरेटिकल वॉज नॉट इक्वल्स टू पी ऑफ एस ऑब्जर्व्ड, और 10 ही सॉल्यूशन ऐसे थे जिनमें उनको ये इक्वेशन सेटिस्फाई होती दिखी। बट उन 10 इक्वेशंस में भी ओवर द एंटायर रेंज ऑफ कॉम्पोजिशन, एंटायर रेंज ऑफ कॉम्पोजिशन समझ में आता है, ये दिस इज नोन एज एंटायर रेंज ऑफ कॉम्पोजिशन। देखो मैंने यहां ग्रीन में हाईलाइट किया है, पूरी एंटायर रेंज ऑफ कॉम्पोजिशन में उनको ये चीज इक्वल नहीं मिल रही थी, वो भी कहीं ना कहीं अनइक्वल हो रहे थे कुछ पॉइंट पे जाके। तो कहने का मतलब कि राउल्ट्स लॉ को फॉलो करने वाली इक्वेशन जो थी उनकी प्रोबेबिलिटी वॉज वेरी वेरी लेस। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला कि भाई मेरा लॉ तो सही है, बट जैसे हम गैसेस में पढ़ते हैं कि जो गैसेस पी वी इज इक्वल्स टू एन आर टी फॉलो करती हैं दे आर नोन एज आइडियल गैसेस, परफेक्टली ओके, और जो पी वी इज इक्वल्स टू एन आर टी फॉलो नहीं करती हैं उनको हम लोग बोलते हैं नॉन आइडियल गैसेस। तो ऐसे ही राउल्ट्स ने लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन, ध्यान से समझो बच्चे इस चीज को, जहां कंसंट्रेशन कम होना शुरू हो वहां और ज्यादा ध्यान दो तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन को उन्होंने ब्रॉडली दो पार्ट में क्लासिफाई किया, और वो क्या क्लासेस थी बच्चे, एक क्लास जिनको उन्होंने नाम दिया आइडियल सॉल्यूशन और दूसरा क्लास जिनको उन्होंने नाम दिया नॉन आइडियल सॉल्यूशन। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, इस चीज को ध्यान से समझो। लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन, सिंस बोथ द कंपोनेंट्स आर वॉलेटाइल, तो उस केस में ये कंडीशन बनती हुई दिखी जहां थ्योरेटिकली ऑब्जर्व, थ्योरेटिकली कैलकुलेटेड वेपर प्रेशर वॉज फाउंड टू बी नॉट इक्वल्स टू ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर ऑफ द सॉल्यूशन। तो उन्होंने सॉल्यूशंस को दो नाम दे दिए, उन्होंने बोला आइडियल सॉल्यूशंस वो सॉल्यूशंस आर दोज सॉल्यूशंस विच फॉलो राउल्ट्स लॉ ओवर एंटायर रेंज ऑफ कॉम्पोजिशन, ओवर एंटायर रेंज ऑफ कॉम्पोजिशन। मतलब कोई भी पॉइंट पे आप देख लो ग्राफ पे, आपको पी ऑफ एस थ्योरेटिकल विल बी फाउंड टू बी इक्वल्स टू पी ऑफ एस ऑब्जर्व्ड, मैनोमीटर के थ्रू जो देखते हो, राइट? तो नॉन आइडियल सॉल्यूशंस अब बच्चे खुद डिफाइन कर पाएंगे, दोज सॉल्यूशंस विच डू नॉट फॉलो राउल्ट्स लॉ ओवर एंटायर रेंज ऑफ कॉम्पोजिशन ऑफ द सॉल्यूशन। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, दिस इज वेरी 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 इंटरेस्टिंग टॉपिक एंड दिस इज गोइंग टू बी वेरी वेरी हेल्पफुल टू यू। आइडियल सॉल्यूशंस, नॉन आइडियल सॉल्यूशंस, वो सॉल्यूशंस जो राउल्ट्स लॉ को ओवर द एंटायर रेंज ऑफ कॉम्पोजिशन पे फॉलो करेंगी उनको हम आइडियल कैटेगरी में डालेंगे, और नॉन आइडियल जो एंटायर रेंज पे फॉलो नहीं करेंगी। मतलब क्या, मतलब ये कि उन्होंने देखा कि जो वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन है उसमें आ रहा था, वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन जो है उसमें आ रहा था एक बहुत बड़ा डिविएशन। कहने का मतलब क्या, कहने का मतलब कि ये जो हम ग्राफ देखते हैं, दिस ग्राफ विच वी सी समथिंग लाइक दिस, अभी अभी हमने ऊपर भी ड्रॉ किया ये ग्राफ,
एक सोल्यूशन के लिए, ये सोल्यूशन का वेपर प्रेशर चल रहा है मेरे बच्चे, देखो यहाँ पर ध्यान से समझना इस चीज़ को, ये सोल्यूशन का वेपर प्रेशर चल रहा है। तो इसके ऊपर जो पॉइंट्स आ रहे हैं, ये पॉइंट्स कुछ मोल फ्रैक्शन के बाद डिविएट होने शुरू हो गए, मतलब ये ग्राफ का जो नेचर है वो चेंज हो गया। सो देयर वॉज फाउंड टू बी अ डिविएशन इन द वेपर प्रेशर ऑफ द सोल्यूशन। तो ये देखते ही राउल्स की आतामाची सटक ली, उसका ब्रेन एकदम हिल गया कि भाई ये क्या हो रहा है, व्हाट इज दिस, क्यों हो रहा है। सो ही वेंट डीप इन टू इट एंड ही ट्राइड टू ब्रिंग अबाउट दैट वाई दीज डिविएशन। आइडियल बिहेवियर से एक सोल्यूशन का डिविएशन क्यों हो रहा है, राइट? तो उन्होंने उसका कारण दिया। उन्होंने बोला देखो भाई, हमारे पास है एक सल्यूट जिसके अंदर ये सल्यूट है, जहां पर भी अब मैं ए लिखूंगा आई एम टॉकिंग अबाउट सल्यूट, और जहां पर भी मैं बी लिखूंगा आई एम टॉकिंग अबाउट सॉल्वेंट। तो भाई उन्होंने बोला कि जब मेरे पास प्योर सल्यूट है और प्योर सॉल्वेंट है, तो प्योर सल्यूट में मेरी फोर्सेस चल रही हैं ए ए फोर्स। कौन सी फोर्स चल रही है बच्चे? ए ए फोर्स। उनकी अपनी मॉलिक्यूलर इंट्रैक्शंस हैं। ऐसे ही एक सॉल्वेंट बी है, उसके अंदर चलेगा हमारा बी बी फोर्स। गेटिंग द पॉइंट? अब जब आप इसका कुछ अमाउंट लेते हो, यू टेक सम अमाउंट ऑफ दिस, सम मोल्स ऑफ ए, सम मोल्स ऑफ बी, एंड यू मेक अ सल्यूशन। तो समझो बच्चे, उस सल्यूशन के अंदर एक फोर्स तो आपके पास आएगा जो ए ए है, एक फोर्स तो आएगा जो बी बी है, ये मैं ऑलरेडी समझा चुका हूं। बट जब आपने इन दोनों को मिक्स किया है, एक सिस्टम में रखने की कोशिश कर रहे हो, तो एक नया फोर्स डेवलप हो जाएगा जिसको हम लोग बोलेंगे ए बी फोर्स। दिस इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट मेरे बच्चे, प्लीज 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 टेक केयर ऑफ दिस। ए ए बी बी प्योर फॉर्म में फोर्सेस थी, बट जैसे ही आपने उन दोनों को मिक्स किया तो ए बी फोर्स बनेगा। अब ये जो ए बी फोर्स बना है उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि वेदर द सोल्यूशन विल बी एन आइडियल सोल्यूशन और इट विल बी अ नॉन आइडियल सोल्यूशन। समझने की कोशिश करो, ए ए फोर्स, देर इज एन ए ए फोर्स, देर इज अ बी बी फोर्स, और जब एक नया फोर्स बनता है दैट इज ए बी फोर्स, इस ए ए और बी बी के बराबर का फोर्स अगर आपका ए बी फोर्स बनता है, इफ ए ए एंड बी बी फोर्स इज इक्वल्स टू ए बी मॉलिक्यूलर इंट्रैक्शन, तो हम बोलते हैं कि वो सोल्यूशन कैसा सोल्यूशन है भाई? आइडियल सोल्यूशन है। दूसरी साइड पे अगर ये ए ए इंट्रैक्शन एंड बी बी इंट्रैक्शन जो हो रहा है, इफ दिस ए ए इंट्रैक्शन एंड बी बी इंट्रैक्शन दैट इज हैपनिंग और उससे एक नया फोर्स बन रहा है दैट इज ए बी फोर्स, इफ दिस ए बी फोर्स ओवर हेयर इज नॉट इक्वल्स टू द ए ए और बी बी, देन वी कॉल दैट सोल्यूशन एज नॉन आइडियल सोल्यूशन। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज अंडरस्टैंड दिस। एक प्योर फॉर्म में फोर्स था सल्यूट का, एक प्योर फॉर्म में फोर्स था सॉल्वेंट का। जब उनको आपने एक सल्यूशन बनाया तो एक नया फोर्स ऑफ इंट्रैक्शन डेवलप होगा दैट इज ए बी फोर्स। अब अगर ये ए बी फोर्स ए ए और बी बी के इक्वल आता है तो आपको आइडियल सल्यूशन मिलेगा, और अगर वो नॉट इक्वल आता है तो आपको नॉन आइडियल सॉल्यूशन मिलेगा। समझ में आ रही है मेरे बच्चे? बात समझ में आ रही है एकदम परफेक्टली?
तो ये जब नॉट इक्वल आएगा तो उसमें दो केस बनेंगे, या तो ए एंड बी बी फोर्स जो है, ए एंड बी बी फोर्स, ए एंड बी बी फोर्स विल बी ग्रेटर देन ए बी फोर्स, गेटिंग द पॉइंट, और ए एंड बी बी फोर्स विल बी लेसर देन ए बी फोर्स। मतलब जो ए बी इंट्रैक्शन है वो स्ट्रॉन्ग होगा देन वॉट अ सल्यूट सल्यूट इंट्रैक्शन वॉज एंड अ सॉल्वेंट सॉल्वेंट इंट्रैक्शन वॉज। और ए बी इंट्रैक्शन दैट इज सल्यूट सॉल्वेंट इंट्रैक्शन विल बी ग्रेटर, विल बी लेसर सॉरी, कंपेयर टू सल्यूट सल्यूट और सॉल्वेंट सॉल्वेंट। सो दिस बिकेम योर केस नंबर वन फॉर नॉन आइडियल सोल्यूशन एंड दिस बिकेम योर केस नंबर टू फॉर नॉन आइडियल सोल्यूशन। अब समझने की कोशिश करो बच्चे इस चीज को, दिस हैज टू बी टेकन वेरी वेरी इंपॉर्टेंटली एंड वेरी वेरी कंसंट्रेट के साथ सुनो इस चीज को। अगर मेरा ए बी इंट्रैक्शन इज लेसर देन, आई एम टॉकिंग अबाउट केस नंबर वन ओवर हियर, इफ माई ए बी इंट्रैक्शन इज लेसर देन ए एंड बी बी, आप समझो कि ये आप हो, दिस इज यू ओवर हियर एंड दिस इज वन ऑफ योर क्लासमेट्स, वन ऑफ योर क्लासमेट्स, उसको मैं एक्स नाम दे देता हूं। चलो अब अगर तो मैं आपको एक डिटेंशन में डालता हूं, आई जस्ट पुट बोथ ऑफ यू इन टू अ डिटेंशन, पनिशमेंट में डालता हूं, तो आइडियली वो पनिशमेंट देने का मेरा मोटिव क्या है कि भाई आप अपना डिटेंशन में बैठ के अपना जो काम है वो कंप्लीट करो। तो उसके लिए आइडियली इन माई माइंड आइडियली यू शुड बी सिटिंग ऑन वन बेंच एंड द एक्स स्टूडेंट शुड बी सिटिंग ऑन द सेकेंड बेंच। इज दैट परफेक्टली ओके? दैट इज द केस व्हेन आइडियली, बट वॉट हैपन्स इज आई डोंट नो दैट वॉट इज योर रिलेशन विद दिस एक्स क्लासमेट। अब होता क्या है, मैंने आप दोनों को एक कमरे में बंद कर दिया फॉर डिटेंशन। नाउ इफ यू बोथ, यू एंड योर एक्स क्लासमेट हैव अ गुड इंट्रैक्शन विद ईच अदर एंड यू आर वन ऑफ दोज गुड फ्रेंड्स, देन योर ए बी इंट्रैक्शन विल बी ग्रेटर दैन योर एंड योर एक्स इंडिविजुअली। एक्स क्लासमेट जो है आपका, उसका कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था जब वो प्योर स्टेट में था, आपका कुछ फोर्स ऑफ इंट्रैक्शन था जब आप प्योर स्टेट में थे, बट जब दोनों को मैंने एक कमरे में बंद कर दिया तो अगर तो इंट्रैक्शन बहुत स्ट्रांग है तो होगा क्या, इंस्टेड ऑफ इंक्वायरी एक्वायरिंग टू बेंचेस यू विल सिट ऑन वन बेंच एंड स्टार्ट प्लेइंग द गेम्स। तो वो एक नॉन आइडियल केस हो गया ना मेरे बच्चे, मैं चाह रहा था कि आप एक बेंच पे बैठो वो दूसरे बेंच पे बैठे, लेकिन आप दोनों तो एक ही बेंच पे बैठ गए। क्यों? क्योंकि आप दोनों अच्छे दोस्त हो। दिस इज योर केस नंबर टू। बट इफ यू टॉक अबाउट केस नंबर वन, आप दोनों में बिल्कुल बात नहीं होती है, यू आर नॉट गुड फ्रेंड्स एट ऑल, इन फैक्ट यू डोंट लाइक ईच अदर एंड आई पुट यू इन वन सिंगल क्लासरूम, तो आइडियली आपको एक बेंच पे बैठना है और आपके दोस्त को दूसरे बेंच पे बैठना है, लेकिन होता क्या है कि आप बैठते हो फर्स्ट बेंच पे और वो भाई साहब जाके बैठते हैं लास्ट बेंच पे। मतलब क्या, आप दोनों में कुछ फोर्स ऑफ रिपल्शन है एंड दैट इज व्हाई ए बी इंट्रैक्शंस आर लेसर देन योर ओन एंड योर एक्स क्लासमेट्स फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। गेटिंग द पॉइंट ओवर हेयर बच्चे? सो दैट इज वॉट यू हैव टू अंडरस्टैंड। वॉट इज दिस ए ओवर हेयर? दिस ए इज सल्यूट। लेट्स कम बैक ओवर हेयर टू द सोल्यूशंस। एंड बी इज सॉल्वेंट।
एंड व्हाट इज दिस ए बी फोर्स? दिस ए बी फोर्स इज सल्यूट सॉल्वेंट फोर्स. तो अगर सल्यूट और सॉल्वेंट साथ में रहना ही नहीं चाहते हैं तो ऑब्वियसली दे आर नॉट गोइंग टू शो आइडियल वेपर प्रेशर. वेयर एज दूसरा केस, ये वो केस है जहां पर दोनों में फोर्स ऑफ रिपल्शन है, वो दोनों साथ में रहना ही नहीं चाहते, दुश्मन है एक दूसरे के. वेयर एज दूसरा केस जहां सल्यूट और सॉल्वेंट वो आपस में बहुत ज्यादा साथ में रहना चाहते हैं, दैट मीन्स देर इज सम काइंड ऑफ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन सल्यूट एंड सॉल्वेंट. तो तभी भी आपको आइडियल वेपर प्रेशर नहीं मिलेगा. सो देयर कम्स टू ब्रॉड केसेस ऑफ अ नॉन आइडियल सॉल्यूशन. जब ए बी फोर्स इज लेसर देन ए ए एंड बी बी फोर्स, ध्यान से समझो इस चीज को, वो दोनों साथ में नहीं रहना चाहते हैं तो वो क्या करेंगे, आप जबरदस्ती उनको सॉल्यूशन बनाने की कोशिश कर रहे हो तो वो ए और बी क्या करेंगे, वो ए और बी बहुत जल्दी से वेपर्स बनाने की कोशिश करेंगे. मतलब आप एक्सपेक्ट कर रहे थे थ्योरेटिकली विद द राउल्ट्स लॉ इक्वेशन कि वेपर प्रेशर आना चाहिए था 10 एटमॉस्फेयर, लेकिन सिंस ए और बी दोनों साथ में नहीं रहना चाहते तो आपको ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर जो मिलता है दैट इज अराउंड 12 एटमॉस्फेयर, मतलब एक्सपेक्टेड से ज्यादा मिल रहा है. सो पी ऑफ एस थ्योरेटिकल वॉज फाउंड टू बी लेसर देन पी ऑफ एस ऑब्जर्व्ड इन सच केसेस वेयर ए बी इंट्रैक्शंस आर लेसर देन ए ए एंड बी बी. परफेक्टली ओके. वेयर एज इन द अदर केस, केस नंबर टू, पी ऑफ एस थ्योरेटिकल जहां आप देख रहे हो कि भाई प्रेशर आना चाहिए था 10 एटमॉस्फेयर, लेकिन जब ऑब्जर्व किया गया तो पता चला प्रेशर आ रहा है सिर्फ 8 एटमॉस्फेयर. ऐसा क्यों? क्यों? क्योंकि जो ए और बी का इंट्रैक्शन है वो बहुत स्ट्रांग है. तो क्या ए और बी इजिली वेपर्स बना पाएंगे? नहीं, आइडियल कंडीशन से तो नहीं. तो इन दैट केस पी ऑफ एस थ्योरेटिकल वॉज फाउंड टू बी ग्रेटर देन पी ऑफ एस ऑब्जर्व्ड. तो जब, ध्यान से सुनना इस चीज को, वी विल टॉक इन डिटेल, डोंट वरी, बट यहां तक समझ में आना चाहिए. जब पी ऑफ एस थ्योरेटिकल इज लेसर देन पी ऑफ एस ऑब्जर्व्ड, मतलब ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर आपकी एक्सपेक्टेड क्वांटिटी से ज्यादा आ रहा है, तो ऐसे सॉल्यूशंस को नाम दिया गया पॉजिटिवली डिविएटेड नॉन आइडियल सॉल्यूशंस. परफेक्ट. और उसी के सामने जब P of S observed is lesser than, मतलब आपकी expected value से value जब कम आए, तो ऐसे solutions को नाम दिया गया negatively deviated non-ideal solutions. बहुत important है ये चीज, ये बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है. सो प्लीज पुट 100% ऑफ योर्स एंड अंडरस्टैंड दिस टॉपिक. पॉजिटिवली डिविएटेड कब होगा? जब ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर थ्योरेटिकल से ज्यादा होगा. नेगेटिवली डिविएटेड कब होगा? जब ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर थ्योरेटिकल से कम होगा. और ये क्यों होगा? दैट इज बिकॉज ऑफ दिस न्यू फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, new force of attraction that is being developed when a solution is being formed.
गेटिंग द पॉइंट. अभी हम पॉजिटिव डिविएटेड सॉल्यूशंस एंड नेगेटिव डिविएटेड सॉल्यूशंस की और भी कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर बात करेंगे मेरे बच्चे, लेकिन उससे पहले आपको ये डिविएशन क्यों है, व्हाई डिविएशन. सी वेयर डिड वी स्टार्ट फ्रॉम, व्हाई डिविएशन, दैट इज व्हाट राउल्ट्स वाज लुकिंग फॉरवर्ड टू, कि ये डिविएशन क्यों. तो उन्होंने उस डिविएशन का कारण बताया, दिस न्यू फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दैट इज डेवलप्ड व्हेन अ सॉल्यूशन इज फॉर्म्ड. If that new force of attraction is almost equivalent to the pure solute-solute force and solvent-solvent force, then the case was called to be an ideal case. Or us case mein aapko P of S theoretical was found to be equals to P of S observed. But most of the cases mein, what they found was that new force of attraction was not equal to the solute-solute and solvent-solvent interaction. And that is where Raoult's mind clicked, that these forces can be divided into two major classes. Those classes were positively deviated and negatively deviated. Positively deviated kab hoga? जब ए बी इंट्रैक्शंस आर लेसर देन सल्यूट सल्यूट एंड सॉल्वेंट सॉल्वेंट. समझो बच्चे इस चीज को, ए बी इंट्रैक्शंस कम है फिर भी आप सल्यूशन बनाने की कोशिश कर रहे हो, वो एक दूसरे के साथ रहना ही नहीं चाहते, दे हेट ईच अदर, सो दे विल मेक मोर वेपर्स एंड यू विल सी दैट ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर इज ग्रेटर देन थियोरेटिकल वेपर प्रेशर. वेयर एज ऑन द अदर साइड ए और बी मर रहे हैं एक दूसरे के साथ आने के लिए, वो चाह रहे हैं कि कोई उन्हें मिक्स करे. क्यों? क्योंकि उनके अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है. एंड दैट इज वेयर टू ब्रॉड क्लासेस ऑफ नॉन आइडियल सॉल्यूशंस, पॉजिटिवली डिविएटेड एंड नेगेटिवली डिविएटेड सॉल्यूशंस बना. सो हियर इज अ टेबल दैट शोज broad difference between ideal solutions, non-ideal solutions, or non-ideal maybe मैंने दो part में divide कर दिया है, positive deviated and negative deviated. Now, I suppose that not to write all the points because videos बहुत लंबे हो जाते हैं, कुछ बच्चे कई बार bore हो जाते हैं, so I just brought about all the points, फटाफट इन points को explain करेंगे. Ideal solutions में आप देख रहे हैं, I'll just keep underlining over it, ideal solutions में आप देख पा रहे हैं कि इट ओबेज रॉल्ट्स लॉ एट एवरी रेंज ऑफ कंसंट्रेशन, वही लिखा था हमने, और यहां पर हमने बताया था दैट दे डू नॉट ओबे रॉल्ट्स लॉ. तो ये पांच पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे आपके जीवन के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इज दैट क्लियर. और ये टेबल आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, सो प्लीज टेक केयर ऑफ दिस टेबल, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ऑलराइट, ओके, चलिए. सो देन व्हाट वी हैव ओवर हियर इज डेल्टा एच ऑफ मिक्स इज इक्वल्स टू जीरो. अब इसका क्या मतलब है भाई, ये मैं आपको आइडियल सॉल्यूशन के लिए समझा देता हूँ, चलिए पॉजिटिव और नेगेटिव के लिए भी समझा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है. हम यहाँ पर ले रहे हैं कि आपके पास ए ए करके एक क्या है मेरे बच्चे, सल्यूट है, ऐसा ही बी बी सॉल्वेंट है, उससे आपके दो मॉलिक्यूल्स ऑफ ए बी बन रहे हैं. अंडरस्टैंड दिस, दिस इज वेरी वेरी सिंपल. डेल्टा एच ऑफ मिक्स मतलब एंथैल्पी चेंज, एनर्जी चेंज जो है वो जीरो है, जिसमें वो लिख रहे हैं नाइदर द हीट इज इवॉल्व्ड नॉर अब्सॉर्ब्ड ड्यूरिंग डिसोल्यूशन. मतलब क्या कि देखो, ए बी इंट्रैक्शन डेवलप करने के लिए ए ए को अपना इंट्रैक्शन तोड़ना पड़ेगा, बी बी को अपना इंट्रैक्शन तोड़ना पड़ेगा, और वो ये चीज़ कैसे करेगा भाई, वो ये चीज़ एनर्जी एब्जॉर्ब करके ही तो करेगा. So there will be energy absorption during this breaking point, right? चलिए, तो मैं assume करता हूँ कि A को, A molecule को, A A interaction को तोड़ने के लिए उसको चाहिए 10 जूल energy, B B interaction को तोड़ने के लिए चाहिए 10 जूल energy, और जब एक bond बनता है, so there is a bond formation over here, so जब एक bond बनता है तो energy release होती है मेरे बच्चे, so there is रिलीज ऑफ एनर्जी. ये तो आप थर्मोडायनामिक्स में पढ़ चुके हैं क्लास 11th में, फॉर्मेशन एंथैल्पी,
राइट सो यहां पर जो एनर्जी रिलीज हो रही है वो एक मॉलिक्यूल के लिए 10 हो रही है, एक मॉलिक्यूल के लिए 10 जूल एनर्जी रिलीज हो रही है, तो 2 के लिए कितनी होगी भाई, 2 × 10। अब समझिए, दिस इज द एनर्जी एब्जॉर्ब्ड, तो +10 +10 हो जाएगा +20, एंड दिस इज द एनर्जी रिलीज्ड, दिस वन दैट इज 20 जूल्स रिलीज्ड है, तो इसके आगे पॉइंट लगेगा -20। अब अपने को पता है डेल्टा एच क्या होता है, प्रोडक्ट्स माइनस रिएक्टेंट्स, तो जैसे ही आप ये प्रोडक्ट्स माइनस रिएक्टेंट्स करोगे तो आपको डेल्टा एच ऑफ मिक्स का वैल्यू क्या आएगा भाई, 0 आएगा। सो दिस इज द केस ऑफ आइडियल सॉल्यूशन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज टेक केयर ऑफ दिस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आई एम नॉट गोइंग टू मूव दिस यू नो टेबल फ्रॉम हेयर, आई एम गोइंग टू कीप इट लाइक दिस एंड आई एम गोइंग टू कीप रबिंग दिस स्क्रीन डाउन हेयर। ऑल राइट, चलिए फिर उसके बाद आपके पास आता है दूसरा पॉइंट, डेल्टा एच ऑफ मिक्स इज इक्वल्स टू 0, समझ में आया क्या मतलब है इसका। ऑल राइट, फिर आता है आपके पास तीसरा पॉइंट जिसका मतलब है डेल्टा वी ऑफ मिक्स इज 0, दैट इज टोटल वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन इज इक्वल टू द सम ऑफ द वॉल्यूम्स ऑफ द कंपोनेंट्स। सीधी सी बात है भाई, देखो पॉइंट नंबर 3 का एक्सप्लेनेशन देखो, आपके पास ए सल्यूट था, आपके पास बी बी सल्यूट था, समझिए आपने इसका कुछ वॉल्यूम लिया, आपने 10 ml इसका लिया और 30 ml इसका लिया, तो टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन जो है वो कितना आना चाहिए था भाई, 40 ml आना चाहिए था थ्योरेटिकली। कैसे निकालते हैं हम, V1 + V2 ही तो निकालते हैं, तो 40 ml सॉल्यूशन आना चाहिए था और वो 40 ml ही आ रहा है। सो टोटल चेंज इन वॉल्यूम डेल्टा वी ऑफ मिक्स भी क्या हो जाएगा, दैट इज नथिंग बट वी ऑफ सॉल्यूशन माइनस वी ऑफ सॉल्यूट प्लस वी ऑफ सॉल्वेंट। ये क्या हो जाता है मेरे बच्चे, ये डिफरेंस जो है वो 0 हो जाता है। दिस इज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। थर्ड पॉइंट का एक्सप्लेनेशन ये हो गया, इज दैट परफेक्टली ओके। ऑल राइट, देन वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट पॉइंट। क्या है भाई नेक्स्ट पॉइंट, प्लीज देखिए उसको अच्छे से देखिए, क्या बोलता है वो कि भाई पी ऑफ एस, ध्यान से समझो, पी ऑफ एस दैट इज दिस इज ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर, पी ऑफ एस दिस इज ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर एंड दिस इज दी थियोरेटिकल कैलकुलेशन, दिस इज ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर एंड दिस इज हाउ यू कैलकुलेट द थियोरेटिकल वेपर प्रेशर। तो यहां पर ये बोल रहा है कि पी ऑब्जर्व्ड इज कमिंग आउट टू बी इक्वल टू पी थियोरेटिकल, इज दैट परफेक्टली ओके। आइडियल सॉल्यूशन ऑब्वियसली वो सेम ही आना चाहिए, यहीं से तो कहानी शुरू हुई थी। और नेक्स्ट पॉइंट भी आपको एकदम अच्छे से क्लियर है कि क्या बोल रहा है वो, ए दैट इज सॉल्यूट सॉल्यूट सॉल्वेंट सॉल्वेंट एंड सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शंस शुड बी सेम, गुड। सो दिस इज ऑल अबाउट आइडियल सॉल्यूशन। नॉन आइडियल में क्या हो जाएगा भाई, यही चीजें नॉट इक्वल्स टू 0 हो जाएंगी एंड दे विल बी ब्रॉडली क्लासिफाइड इनटू 2 पार्ट्स, दैट इज पॉजिटिव डिविएटेड सॉल्यूशन एंड नेगेटिव डिविएटेड सॉल्यूशन। चलिए समझिए इस पार्ट को, लेट्स अंडरस्टैंड दिस पार्ट वंस अगेन। वही चीज, दे डू नॉट ओबे रॉल्स लॉ, फर्स्ट चीज। फिर सेकेंड पॉइंट की अगर मैं बात करता हूँ, वो क्या बोल रहा है, डेल्टा एच ऑफ मिक्स इज ग्रेटर देन 0, मतलब क्या ये प्रोसेस कैसा रहेगा भाई, एंडोथर्मिक प्रोसेस रहेगा। कैसे रहेगा देखो ध्यान से समझो, मेरे पास है ए सॉल्यूट, मेरे पास है बी बी सॉल्वेंट, उससे बन रहा है ए बी सॉल्यूशन, राइट, इंट्रैक्शन टू मॉलिक्यूल्स। अब समझो पॉजिटिव डिविएशन का मतलब क्या, पॉजिटिव डिविएशन का मतलब ए बी इंट्रैक्शंस जो हैं वो वीकर हैं कंपेयर टू ए एंड बी बी, राइट। मतलब अगर ये बॉन्ड को तोड़ने के लिए एनर्जी ये अब्जॉर्ब कर रहा है 10 जूल, ये बॉन्ड को तोड़ने के लिए एनर्जी अब्जॉर्ब कर रहा है 10 जूल, तो उसके सामने ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जब डेवलप होता है तो उतना एनर्जी रिलीज नहीं होता। तो मैं अज्यूम कर लेता हूं कि एक मॉलिक्यूल को बनाने के लिए 6 जूल एनर्जी रिलीज होती है, यहां पर एनर्जी रिलीज है ना,
देखो एरो आउटवर्ड आता हुआ है मेरा, ध्यान से समझिएगा। सो 6 जूल एनर्जी, तो मतलब दो मॉलिक्यूल्स के लिए कितनी होगी, 2 × 6 दैट इज 12 जूल्स। तो समझिए, जब 12 जूल एनर्जी वो रिलीज कर रहा है और प्लस 20 जूल्स वो अब्सॉर्ब कर रहा है और 12 जूल रिलीज कर रहा है -12 जूल, तो जब आप एडिशन करेंगे तो आपके पास +8 जूल एनर्जी आएगा कि नहीं आएगा, है कि नहीं। तो प्रोसेस डेल्टा एच ऑफ मिक्स इज फाउंड टू बी ग्रेटर देन 0 इन दिस केस। और अगर डेल्टा एच ग्रेटर है तो वो प्रोसेस कैसा हो जाता है मेरे बच्चे, एंडोथर्मिक प्रोसेस हो जाता है। इसी के बेसिस पे आपकी होमवर्क शीट में भी एक क्वेश्चन है, वहाँ पर बहुत क्लियरली कंसेप्चुअली इस टेबल का यूज़ किया गया है। सो प्लीज़ टेक केयर ऑफ दिस, परफेक्टली ओके। ऐसे ही इसी के सामने मैं ले लेता हूँ नेगेटिव डिविएशन का केस। नेगेटिव डिविएशन साथ साथ में करेंगे तो एकदम परफेक्टली समझ में आएगा। अगर हमारा पॉजिटिव डिविएशन एंडोथर्मिक है तो नेगेटिव डिविएशन कैसा हो जाएगा मेरे बच्चे, एक्सोथर्मिक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उस केस में यहाँ पर जो एनर्जी रिलीज हो रही होगी, जस्ट रबिंग दिस ऑफ, या चलो मैं उसको अलग कलर में यूज़ कर लेता हूँ, रेड कलर में ले लेते हैं हम आपका नेगेटिव डिविएशन और ब्लू कलर में हम ले रहे हैं आपका पॉजिटिव डिविएशन, फाइन। और सो रेड कलर में मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ कि 10 जूल एनर्जी उसको चाहिए ब्रेक करने के लिए और 10 जूल चाहिए बी को ब्रेक करने के लिए। लेकिन जब एक ए बी का इंट्रैक्शन डेवलप होता है तो ए बी यहाँ पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा है, दे लव ईच अदर, दे वॉन्ट टू स्टे टुगेदर। तो यहाँ पर एक मॉलिक्यूल जो एनर्जी रिलीज करता है वो रिलीज करता है लेट से 12 जूल, एक मॉलिक्यूल, राइट। तो दो कितना करेंगे, 2 × 12 दैट इज नथिंग बट 24 जूल्स। तो उस केस में आप समझो, दिस इज -24 एंड दिस इज +20, सो हेयर यू गेट -24 + 20। और ऊपर वाले केस में आपको क्या मिल रहा था, -12 + 20, तो यहाँ पर आपका आंसर +8 जूल आ रहा था। और दूसरे वाले नेगेटिव डिविएशन के केस में -4 जूल आएगा। मतलब क्या, डेल्टा एच ऑफ मिक्स इज फाउंड टू बी लेसर देन 0। परफेक्ट, दिस इज द केस ऑफ पॉजिटिव डिविएशन, दिस इज द केस ऑफ नेगेटिव डिविएशन, पॉइंट्स आर रिटन अबव। ये तो नीचे तो मैं खाली आपको एक्सप्लेनेशन दे रहा हूं। ऑल राइट, ओके। फिर नेक्स्ट पॉइंट, मुझे समझाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, अब आप खुद समझ सकते हैं कि जब ए और बी साथ में रहना ही नहीं चाहते हैं, तो जब आपने 10 ml ए का लिया, 30 ml बी का लिया, आप एक्सपेक्ट कर रहे हो द वॉल्यूम टू बी 40 ml, तो उस केस में वॉल्यूम आपकी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा आएगा। कहने का तात्पर्य क्या है भाई, कहने का तात्पर्य यहां पर ये है कि डेल्टा वी ऑफ मिक्स इज ग्रेटर देन 0। बच्चे यहां पर थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर डेल्टा वी ऑफ मिक्स ग्रेटर देन 0 का मतलब क्या है भाई। डेल्टा वी ऑफ मिक्स ग्रेटर देन 0 का मतलब ये है, पॉइंट नंबर 3 आ गया यहाँ पर, कि भाई डेल्टा वी ऑफ मिक्स होता क्या है। अभी अभी थोड़ी देर पहले मैंने इक्वेशन लिखा था, दैट इज वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन माइनस वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट प्लस वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट। अब वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट कितना है, देखो 10 और 30, 40 आना चाहिए था बट आ रहा है 50, तो 50 - 40 आपके पास आंसर 10 ml आएगा ना, पॉजिटिव डिफरेंस आएगा कि नहीं, दिस इज द डिफरेंस वैल्यू, पॉजिटिव डिफरेंस आएगा। सिमिलरली व्हेन यू टॉक अबाउट अ पॉजिटिव नेगेटिव डिविएटेड सॉल्यूशन, तो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो 40 बट आएगा 30, तो उस केस में डेल्टा वी ऑफ मिक्स विल बी 30 - 40 दैट इज -10, मतलब डिफरेंस नेगेटिव हो गया है, तो डेल्टा वी ऑफ मिक्स विल बिकम लेसर देन 0। एंड इन केस ऑफ पॉजिटिव डिविएशन दिस डेल्टा वी ऑफ मिक्स विल बी ग्रेटर देन 0। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इज दैट परफेक्टली ओके, इज एवरीबडी श्योर विद दिस, ऑल राइट गुड, बहुत बढ़िया। फिर उसके अगले दो पॉइंट्स हम ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुके हैं। देखिए, वी हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड दीज टू पॉइंट्स व्हेन वी वर एक्सप्लेनिंग यू द डिविएशंस। क्या लिखा है पॉजिटिव डिविएशन में, ए बी अट्रैक्टिव फोर्स
should be weaker than AA, BB attractive force, right? And in case of negative deviation, AB attractive force should be greater than, ध्यान से देखो ये word, should be greater than AA and BB attractive force. Similarly, यहाँ पर देखो, in the case of positive deviation, your observed vapor pressure is found to be greater than theoretical vapor pressure. ये theoretical का formula है ना बच्चे? And in case of negative deviation, the P of theoretical, P of S theoretical, P of S observed, sorry, is found to be lesser than theoretical. क्यों? क्योंकि यहाँ पर A और B में interactions बहुत strong है. वहाँ पर A और B में interactions नहीं, उल्टा मैं कहूँगा, उनमें एक kind of repulsion है. They don't want to stay together. So these are some characteristics of positive deviated, negative deviated solution, which should be clear in your mind. And this table, my bache, is going to be very, very, very important for you. Direct question aata hai. Ya to conceptual based, ya fir, wo kya bolenge? Give the difference between positive deviated and negative deviated solution. To bas, ye 5 characteristics aap likh doge, full marks. Aray haan bhai, ghar pe chumbi lene aayega, examiner, agar exactly yehi cheez aapne produce kar di. Is that perfect? All right. Then next, what we are going to see is the graph of positive deviated solution and negative deviated solution. So, before starting with the graph of positive deviated and negative deviated solution, let's once again recall the graph for an ideal liquid-liquid solution. Jiske andar red color mera always solute ke liye chala hai. Blue color mera always solvent ke liye chala hai aur green color mera solution ke liye chala hai. So this is what the graph we saw about, right? This is the graph of that solution which is going to follow Raoult's law over the entire range. Raoult's law samajh mein aata hai? P of S liquid-liquid solution ke liye hota hai, P naught solute into mole fraction of solute plus P naught solvent into mole fraction of solvent. Agar ye entire range of composition, तो हम बोलेंगे कि वो solution एक ideal solution है. लेकिन बच्चे आप याद करो, जब हमने gases पढ़ी थी, तो हमने ideal gases के बारे में जाना था. और फिर मंजोत सर ने declare किया था कि जिंदगी में ideal gases नाम की कोई चीज होती ही नहीं है. In the similar way, we have ideal solutions around us, but most of the solutions are basically non-ideal in nature. Alright? Okay, so this was basically ideal solutions graph. Then what we have to talk about is some examples related to ideal solutions. Very, very important, bache. Kuch basic examples jo aapko dhyan mein rakhne hain. पता होना चाहिए और फिर मंजोत सर आपको एक ट्रिक भी देंगे जिससे आप मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस ऐसे सॉल्व कर पाओगे. दैट ट्रिक इज नॉट गोइंग टू बी 100% सक्सेसफुल, बट यस, मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस उससे सॉल्व हो जाएंगे, मोस्टली आस्क्ड क्वेश्चंस. देखिए, एग्जांपल के तौर पे आपको 3-4 एग्जांपल्स मैं यहां पर लिखवा देता हूं. जैसे कि C6H6 बेंजीन और C7H8, सोचिए ये क्या बना है. सो जब ऐसे मॉलिक्यूल्स आ जाएं, तब हम बोलते हैं कि ये कैसा कैसा सॉल्यूशन है भाई, आइडियल सॉल्यूशन है. ऐसे ही देखो, नेक्स्ट एन हेक्सेन एंड एन हेप्टेन ऐसा आ जाए. क्लियर? ऑलराइट, दिस इज सेकंड एग्जांपल. थर्ड एग्जांपल देखिए, क्लोरोबेंजीन और ब्रोमोबेंजीन ऐसा कुछ आ जाए तो भी आइडियल सॉल्यूशन बनेगा. फिर इथाइल ब्रोमाइड एंड इथाइल आयोडाइड ऐसा कुछ बन जाए तो भी आपका आइडियल सॉल्यूशन बनेगा. सो दिस इज बेसिकली द सॉल्यूशंस व्हिच आर गोइंग टू बी आइडियल इन नेचर. नाउ, they are not 100% ideal,
बट यस, मोस्ट ऑफ द कॉम्पोजिशन रेंज में ये आइडियल तरीके से बिहेव करती हैं. इज दैट परफेक्टली ओके? ऑलराइट, सो दिस वाज द ग्राफ फॉर आइडियल सॉल्यूशन. नाउ अंडरस्टैंड, हमारी पॉजिटिव डिविएटेड सॉल्यूशंस क्या थी? हमारी पॉजिटिव, दिस इज बेसिकली द फॉर्मूला विच इज गोइंग टू हेल्प यू कैलकुलेट द थियोरेटिकल वेपर प्रेशर, है ना? और एक्सपेरिमेंटल हम मैनोमीटर से करते थे. तो जब आपका थियोरेटिकल वेपर प्रेशर ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर के इक्वल आ जाए तो आप इसी लाइन पे चलते रहेंगे, ग्रीन लाइन के ऊपर. बट अगर ये नॉट इक्वल आए, अगर ये नॉट इक्वल आए तो आपकी सॉल्यूशंस नॉन आइडियल सॉल्यूशंस बन जाती हैं, एंड इन दैट केस यू हैव द ग्राफ्स समथिंग लाइक दिस. देखो, जो ये डॉटेड ग्राफ है ये आपका आइडियल इक्वेशन का ग्राफ है, आइडियल सॉल्यूशन का ग्राफ है. लेकिन जब एक पॉजिटिव डिविएटेड सॉल्यूशन होता है, तो ध्यान से समझिएगा, तो उस केस में पी ऑफ एस ऑब्जर्व्ड जो है वो हो जाता है ग्रेटर देन पी ऑफ एस थ्योरेटिकल. मतलब कि ये जो ग्रीन स्ट्रेट लाइन दिख रही है आपको, डैश्ड लाइन, इस लाइन से वेपर प्रेशर हल्का सा ऊपर जाता हुआ दिखेगा, और उस केस में आपका ग्राफ जो है उसका नेचर बन जाएगा समथिंग लाइक दिस. ध्यान से समझना इस चीज को. सिमिलरली आपका जो पी ऑफ सल्यूट का लाइन है वो भी आपको ऐसे ऊपर जाता हुआ दिखेगा सल्यूशन के अंदर. ऑब्वियसली सल्यूशन के अंदर उसका वेपर प्रेशर ज्यादा होगा. और इसी तरीके से जब हम सॉल्वेंट की बात करेंगे तो उसका भी ग्राफ कुछ ऐसा ही मिलेगा. सो दिस इज द केस ऑफ पॉजिटिव डिविएशन. देखो, आइडियल के साथ साथ पॉजिटिव डिविएशन दिखा रहा हूँ. जो सॉलिड लाइन है वो आपका पॉजिटिव डिविएशन दिखा रही है, और जो डॉटेड लाइन है वो आपका आइडियल बिहेवियर दिखा रही है. अब अगर ये समझ में आया है तो मेरे बच्चे तुरंत ही बोलेंगे, सर नेगेटिव डिविएशन का मतलब कि पी ऑफ एस ऑब्जर्व्ड इज लेसर देन पी ऑफ एस थ्योरेटिकल, तभी तो नेगेटिव डिविएशन बनता है. तो सर उस केस में आपका ग्राफ इस लाइन से ऐसे नीचे आना चाहिए. ऑलरेडी काफी सारे बच्चों ने तो ये ग्राफ ऑलरेडी बना दिया होगा. बिफोर आई कुड एक्सप्लेन दे वुड हैव ऑलरेडी मेड दिस ग्राफ, एंड दैट इज वॉट आई लाइक अबाउट माई स्टूडेंट्स. दे आर रियली हार्ड वर्किंग. सी वंस अगेन, पी ऑफ सॉल्वेंट का ग्राफ ऐसा जाता हुआ दिखेगा, एंड सिमिलरली पी ऑफ सल्यूट का ग्राफ ऐसे नीचे जाता हुआ दिखेगा. सो दिस इज बेसिकली द ग्राफ ऑफ पॉजिटिव डिविएशन एंड नेगेटिव डिविएशन. फिर बात आती है वेरी इंटरेस्टिंगली टू टॉक अबाउट सम एग्जाम्पल्स ऑफ पॉजिटिव डिविएशन एंड नेगेटिव डिविएशन. तो चलिए यहां पर हम कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं पॉजिटिव डिविएशन एंड नेगेटिव डिविएशन के, एंड देन आई विल ऑल्सो गिव यू अ ट्रिक वेयर यू कैन क्लासीफाई योर सोल्यूशन इंटू पॉजिटिव डिविएटेड, नेगेटिव डिविएटेड एंड आइडियल सोल्यूशंस. चलिए, तो पहला एग्जाम्पल H2O + CH3OH, अल्कोहल एंड वाटर, पॉजिटिव डिविएशन दिखाएगा. देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सोल्यूशन है, इसको ध्यान से स्टार मार्क कर लीजिएगा. मतलब कहने का मतलब क्या है, जब आप पानी और अल्कोहल को मिलाओगे तो आपके जो ए बी इंट्रैक्शंस हैं, ध्यान से देखिएगा, ए बी इंट्रैक्शंस विल बी लेसर देन ए एंड बी बी इंट्रैक्शंस. याद आया, कैरेक्टरिस्टिक याद आया, करेक्ट. सिमिलरली H2O C2H5OH, दिस इज इथेनॉल, ऊपर वाला मीथेनॉल था. तो वाटर और अल्कोहल को जब आप मिलाएंगे तो हमेशा एक पॉजिटिव डिविएशन मिलेगा. मतलब अल्कोहल और वाटर का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इज लेसर देन वाटर वाटर अट्रैक्शन एंड अल्कोहल अल्कोहल इंट्रैक्शन इन द प्योर फॉर्म. सिमिलरली नेक्स्ट आपके पास है साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन प्लस इथेनॉल, कोई भी अल्कोहल ले लिया और सिंपल हाइड्रोकार्बन ले लिया. फिर नेक्स्ट एग्जाम्पल एसीटोन प्लस
CH2 कार्बन डाइसल्फाइड, नेक्स्ट देखिए एसीटोन, एंड कोई भी अल्कोहल ले लिया तो आपको क्या मिलेगा मेरे बच्चे, पॉजिटिव डिविएटेड सॉल्यूशन। नेक्स्ट टॉलुइन प्लस कार्बन टेट्राक्लोराइड, सो दीज आर सम एग्जांपल्स ऑफ पॉजिटिव डिविएशन जिसमें आपका ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर विल बी ग्रेटर दैन द थियोरिटिकल वेपर प्रेशर बीइंग कैलकुलेटेड यूजिंग राउल्ट्स लॉ। सिमिलरली व्हेन आई टॉक अबाउट द एग्जांपल्स ऑफ नेगेटिव डिविएशन, तो बहुत इंटरेस्टिंग एग्जांपल्स आएंगे आपके सामने। सो एग्जांपल्स ऑफ नेगेटिव डिविएशन H2O एंड HCl। सिमिलरली H2O एंड HNO3। सिमिलरली इफ यू हैव H2O एंड H2SO4, वंस अगेन H2O एंड HCOOH या फिर CH3COOH। तो यहाँ पर मैं इन जनरल लिख सकता हूँ कि अगर आपके पास कोई भी ऑर्गेनिक कार्बोक्सिलिक एसिड है इन वॉट इन वॉटर तो आपको नेगेटिव डिविएशन मिलेगा। फिर पिरिडीन प्लस CH3COOH, पिरिडीन तो सब जानते हैं, पिरिडीन का फॉर्मूला होता है ऐसा, इट्स अ बेंजीन वेयर वन कार्बन इज रिप्लेस्ड विद नाइट्रोजन, इसको हम पिरिडीन बोलते हैं, राइट। सो पिरिडीन प्लस कोई भी ऑर्गेनिक कार्बोक्सिलिक एसिड ले लिया तभी भी ये बनेगा। फिर अल्कोहल CH3OH प्लस कोई भी ऑर्गेनिक कार्बोक्सिलिक एसिड मिल गया तो भी नेगेटिव डिविएशन। फिर कुछ एक्सेप्शनल एग्जाम्पल्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये देखो जहां पर मैं इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं उन्हें तो याद करना ही करना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल यहां पर आता है जब हम CH3COCH3 एसीटोन को हम लोग डालते हैं किसके अंदर भाई, CHCl3 दैट इज क्लोरोफॉर्म। तो एसीटोन प्लस क्लोरोफॉर्म का जो सोल्यूशन है वो नेगेटिव डिविएशन सोल्यूशन दिखाएगा। अब कुछ बच्चे जिनको फोर्सेस का बहुत ज्ञान है वो तो ऑलरेडी बहुत सारे क्वेश्चंस अपने दिमाग में कर रहे होंगे कि सर सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि पानी और अल्कोहल, यहाँ देखो पॉजिटिव डिविएशन वाले केस में सर वाटर इज बॉन्डेड विद हाइड्रोजन बॉन्डिंग है कि नहीं, वाटर के अंदर ये फोर्स होता है, प्लस अल्कोहल इज ऑल्सो बॉन्डेड विद हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अल्कोहल के अंदर भी क्या होता है मेरे बच्चे, हाइड्रोजन बॉन्डिंग ही तो होता है। तो सर अगर दोनों में हाइड्रोजन बॉन्डिंग है तो इन दोनों को मिक्स करने पे तो स्ट्रांग हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनना चाहिए, तो ये कंडीशन तो नेगेटिव डिविएशन का होना चाहिए, बट दैट इज रॉन्ग, यहाँ पर आपको पॉजिटिव डिविएटेड सॉल्यूशन मिलता है। अब उसका कारण ये आपका वंस अगेन गिव रीजनिंग क्वेश्चन में है दैट व्हाई अल्कोहल एंड वाटर शोज पॉजिटिव डिविएटेड सॉल्यूशन इन स्पाइट ऑफ हैविंग हाइड्रोजन बॉन्डिंग, तो उसका कारण है कि एक वाटर मॉलिक्यूल जो है वो आपके चार हाइड्रोजन बॉन्ड्स बना सकता है, वेर एज एक अल्कोहल मॉलिक्यूल जो है वो आपके सिर्फ और सिर्फ दो हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है। तो भाई पानी अपने चार हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़ के दो हाइड्रोजन बॉन्ड सिस्टम में क्यों जाएगा, है कि नहीं, चार हाइड्रोजन बॉन्ड्स तो उसके लिए बहुत स्टेबल है। सो इसीलिए ये एग्जाम्पल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है इन केस ऑफ पॉजिटिव डिविएशन। सिमिलरली व्हेन वी कम टू द नेगेटिव डिविएशन तो एक्सेप्शनल केस बन जाता है एसीटोन एंड क्लोरोफॉर्म। अब ध्यान से देखो एसीटोन का फॉर्मूला है सी डबल बॉन्ड ओ एंड देन देर इज CH3CH3, है कि नहीं मेरे बच्चे, गुड। और क्लोरोफॉर्म का अगर मैं एग्जाम्पल बना लूँ तो इसका स्ट्रक्चर बना लूँ तो CH एंड देर विल बी CL CL एंड CL। अब ध्यान से देखिए मेरे बच्चे यहाँ पर क्यों ये नेगेटिव डिविएशन दिखाता है, क्योंकि जब आप एसीटोन और क्लोरोफॉर्म को एक सोल्यूशन में बांधते हो तो ये वाला जो ऑक्सीजन
दिस इज मच मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन दिस कार्बन ओवर हेयर. तो इसके ऊपर एक नेगेटिव चार्ज आ जाता है और इस कार्बन के ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज आ जाता है. सिमिलरली यहां पर देखिए, ये जो तीन क्लोरीन एटम्स हैं, ये तीन क्लोरीन एटम्स बहुत स्ट्रांगली इस कार्बन से इलेक्ट्रॉन को खींच रहे हैं, तो उसकी वजह से ये कार्बन जो है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बन जाता है, और इस इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी की वजह से वो यहाँ से इलेक्ट्रॉन खींचना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से इस हाइड्रोजन पे एक पॉजिटिव चार्ज आ जाता है. और जब एक मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन एटम और दूसरे मॉलिक्यूल का ऑक्सीजन एटम आपस में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन करते हैं, तो उसी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को नाम दिया जाता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग. एंड ड्यू टू दिस हाइड्रोजन बॉन्डिंग योर एसीटोन एंड क्लोरोफॉर्म आर नेगेटिवली डिविएटेड सॉल्यूशन. बच्चों को ऐसा लगता है कि सर दोनों नॉन पोलर हैं, तो होना तो आइडियल सॉल्यूशन होना चाहिए था, बट ऐसा नहीं होता है. सो प्लीज टेक केयर ऑफ दिस, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. देन फाइनली लास्टली कम्स द ट्रिक. अब ट्रिक आपके सामने ही है मेरे बच्चे, समझो. मैं वापस से यहां पर तीन सेक्शंस बना लेता हूं ताकि आपको एकदम क्लियर हो जाए. एक है आइडियल सॉल्यूशन, एक है पॉजिटिव डिविएटेड सॉल्यूशन, एक है नेगेटिव डिविएटेड सॉल्यूशन. सिंपल सी ट्रिक है, आइडियल सॉल्यूशन तब बनता है जब दो नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स आर मिक्स्ड. अभी अभी देखो, आपने ऊपर एग्जांपल्स देखे, ये रहे, देखो बेंजीन के अंदर एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, एन हेक्सेन एन हेप्टेन नॉन पोलर, क्लोरोबेंजीन ब्रोमोबेंजीन. अब देखो यहां पर पोलैरिटी आ गई है. आप ऑलरेडी हैलोरिन्स हैलोल्किन्स चैप्टर में ये चीज पढ़ेंगे कि जब एक हैलोजन एटम आपका ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल पे आता है तो पोलैरिटी आती है. लेकिन समझो बच्चे कि इसमें भी पोलैरिटी, सेम टाइप ऑफ मॉलिक्यूल, दिस इज ऑल्सो अनदर सेम टाइप ऑफ मॉलिक्यूल. तो इसमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा क्लोरोबेंजीन में प्योर फॉर्म में, वही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ब्रोमोबेंजीन में भी होगा प्योर फॉर्म में. और जब आप इन दोनों को मिक्स करोगे तो इन दोनों के बीच में जो इंट्रैक्शन डेवलप होंगी वो भी ऑलमोस्ट क्लोरोबेंजीन और ब्रोमोबेंजीन के इक्वलेंट ही होंगी. तो जब बेसिकली आप ऐसा लिख सकते हो कि जब नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स मिक्स किए जाएं, या फिर दो सेम टाइप ऑफ मॉलिक्यूल्स, सेम टाइप ना बोल के इसको मैं बोलूंगा सिमिलर टाइप, व्हेन टू सिमिलर टाइप मॉलिक्यूल्स आर मिक्स्ड, तब आपका आइडियल सॉल्यूशन बनेगा. सिमिलरली जब हम पॉजिटिव डिविएशन वाले केस को पहचानना चाहते हैं, तो देखिए यहां पर ऑलरेडी एक सीरीज बन गई आपके सामने. जब भी आपका वन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स अल्कोहल हो, कार्बन डाइसल्फाइड हो, या फिर कार्बन टेट्राक्लोराइड हो, ओके, कौन कौन से, अल्कोहल हो, कार्बन डाइसल्फाइड हो, या फिर कार्बन टेट्राक्लोराइड हो, तो हमेशा पॉजिटिव डिविएटेड सॉल्यूशन ही बनेगा. कोई भी एक कंपोनेंट अगर इन तीनों में से है तो खत्म, इट्स अ पॉजिटिव डिविएटेड सॉल्यूशन, आंखें बंद करके लिख सकते हो. नेगेटिव डिविएशन, वंस अगेन देखो, ये सारे आपके इनऑर्गेनिक एसिड्स हैं. सो व्हेनेवर यू सी इनऑर्गेनिक एसिड्स लाइक HCl, H2SO4, इनऑर्गेनिक एसिड्स एक चीज, दूसरा ऑर्गेनिक कार्बोक्सिलिक एसिड, एंड तीसरा एक स्पेशल केस वेयर देर इज CHCl3, जिसको हम क्लोरोफॉर्म बोलते हैं. दिस जनरली फॉर्म्स हाइड्रोजन बॉन्डिंग विद द सेकेंड पोलर मॉलिक्यूल प्रेजेंट इन इट, तो उसकी वजह से ये आपको नेगेटिव डिविएटेड सॉल्यूशन मिलेगा. सो इनऑर्गेनिक एसिड्स, ऑर्गेनिक कार्बोक्सिलिक एसिड या क्लोरोफॉर्म,
इन तीन में से कोई भी दिख जाए तो आंखें बंद करके यू कैन राइट डाउन नेगेटिव डिविएटेड सॉल्यूशन। तो बच्चे यहाँ पर कुछ बच्चे यहाँ पर नोटिस डालते हैं कि सर अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड हो तो बच्चे यहाँ पर समझो कार्बोक्सिलिक एसिड भी दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स, CH3OH भी दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स, तो उसकी वजह से सॉरी कार्बोक्सिलिक एसिड तीन हाइड्रोजन बॉन्ड, सी डबल बॉन्ड ओ ओ एच, ऐसा होता है ना, तो एक यहाँ से और एक यहाँ से, सो तीन हाइड्रोजन बॉन्ड्स एंड यहाँ पर अल्कोहल मॉलिक्यूल दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स। तो जब इन दोनों को मिक्स करते हैं तो इन दोनों के फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन काफ़ी अच्छे बन जाते हैं एंड दैट इज़ वाई दे शो नेगेटिव डिविएशन। तो इस केस को भी एक अपना स्पेशल केस मान के चल सकते हैं। ऐसा ही एक और स्पेशल केस मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और कई बार पूछा गया है आपके कंपिटेटिव एग्जाम्स में। दिस व्हाट आई एम ड्रॉइंग इज नोन एज फिनॉल। फिनॉल को जब आप एनिलीन में डालते हो, एनिलीन का फॉर्मूला होता है बेंजीन के ऊपर NH2, इज दैट ओके? तो ये एनिलीन और फिनॉल को जब मिक्स करोगे तो वंस अगेन दोनों मॉलिक्यूल्स के बीच में बहुत स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग डेवलप होता है एंड दैट इज़ वाई दे शो अ नेगेटिव डिविएटेड सॉल्यूशन। सो थ्री स्पेशल केसेस इन नेगेटिव डिविएटेड, वन स्पेशल केस इन पॉजिटिव डिविएटेड एंड दिस पर्टिकुलरली ओवर हेयर इज द ट्रिक टू फाइंड आउट वेदर द गिवन सॉल्यूशन इज पॉजिटिव आइडियल और नेगेटिव डिविएटेड सॉल्यूशन। परफेक्ट। So that's all for the lecture today. We'll meet once again in the next lecture where we are going to talk about very special thing that is known as azeotropic mixtures. All right. Hasta la vista. We will meet once again. Bye-bye.